कभी सोचा है क्यों हर दूसरा ट्रांसपोर्टर कहता है पैसा तो आता है पर टिकता नहीं? क्योंकि भाई जुगाड़ से बिजनेस नहीं चलता, सिस्टम चाहिए, फ्यूल, ड्राइवर और ट्रिप प्लानिंग का। एक ओनर था, रोज मैनुअल हिसाब रखता था, लेकिन पेट्रोल और रिपेयर्स का ट्रैक ही नहीं। रिजल्ट, प्रॉफिट गया हवा। फिर उसने सिंपल एक्सेल और जीपीएस ट्रैकिंग सिस्टम लगाया और 3 महीने में 22% मार्जिन बढ़ गया। भाई सिस्टम छोटा या बड़ा नहीं होता, लगाना पड़ता है। तो कमेंट करो तुम्हारा सिस्टम क्या है और सब्सक्राइब करो नीतिवी स्टार के चैनल को, क्योंकि यहाँ प्रॉफिट का फॉर्मूला मिलता है।